اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اسٹوڈینٹ وانس اگین میں آپ سے مخاطب ہوں ٹینتھ کلاس کیمسٹری کا چیپٹر 10 ہے اس سے پہلے لیکچر میں اس پہلے لیکچر میں آپ کو جو بتا چکا ہوں ویلنسی بتانا آپ کو نہایت ضروری تھا اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ فارمولے لکھتے ہیں اور ان آرگینک کمپاؤنڈ میں آئینک کمپاؤنڈ میں اور پھر اس کے بعد یہ ایکویشنز لکھنی ہوتی ہیں تو ان سب کو سمجھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ کے فارمولے جو ہیں وہ درست ہوں تو آپ اکثر جو ہیں وہ رٹا لگاتے ہیں اگر آپ کو ویلنسیز ہوں یاد ہوں تو آپ وہیں پر اپنا فارمولا جو ہے وہ اسے درست کر سکتے ہیں تو دیکھیں اب میں نیکسٹ جو لیکچر دینے والا ہوں وہ کنسپٹ آف ایسڈ اور بیس کے ہیں تو آئیے ہم دیکھتے ہیں سب سے پہلے یہ کنسپٹ آف ایسڈ بیس جو ہے آر ہینیس یہ اپنا کنسپٹ ایسڈ اور بیس کا 1787 میں پیش کرتا ہے اور اس نے یہ بات کہی کہ ایسڈ جو ہیں اگر ان کو ایکویس سولوشن میں یعنی پانی میں ڈیزولو کیا جائے تو یہ ڈیسوسیئیٹ ہو جاتے ہیں اس کے آئین جو ہیں وہ ڈیسوسیئیٹ ان ایکویس سولوشن تو یہ دراصل یہ سبسٹانس ڈیسوسیئیشن جو ہے یہ آئین کا پوزیٹیو اور نیگیٹیو آئین کا الگ الگ ہو جانا اسے ڈیسوسیئیشن کہتے ہیں اور یہ ایکویس سولوشن میں ہوتے ہیں اور اس میں جو ایسڈ ہیں خاص طور پر جو آپ کو آئین دیں گے وہ ایک پوزیٹیو آئین ہوگا اور ایک نیگیٹیو آئین ہوگا تو اب دیکھئے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو ایکویشن لکھنی ہے اور اس بات کو کہ ایکویشن لکھنے کے لیے یہاں پہ ایچ سی ایل ہے ہائیڈرو کلورک ایسڈ اور یہ ایک یو لکھا ہوا ہے ایکویس اس کو کہتے ہیں یعنی یہ پانی میں ہے ایچ سی ایل جس میں پانی موجود ہے اور یہاں بھی اوپر واٹر جو ہے وہ لکھ دیا گیا ہے اس لیے کہ ہم نے صرف پانی کے اندر جو ہے وہ ان کے جو ہائیڈروجن آئین اور کلورائیڈ آئین جو ہے وہ شو کرنے ہیں تو اس کے لیے آپ اس بات کو دیکھ رہے ہیں کہ پانی کے اندر حالانکہ کچھ اور بھی آپ نے پڑھا ہوگا شاید آپ نے سیکھا بھی ہوگا کہ ہائیڈرو کلورک ہائیڈروجن آئن دیتا ہے اور پانی کے ساتھ مل کر ہائیڈرونیم آئن بناتا ہے لیکن ہم یہاں پہ ہائیڈرونیم آئن کا ذکر اس لیے جب کر ہی نہیں رہے تو اس صورت میں ہم صرف اوپر واٹر کو لکھ دیں گے اور ہائیڈروجن آئن اور کلورائیڈ آئن لکھا اسی سیم ان دا سیم وے ایچ این او تھری جو ہے نائٹرک ایسڈ ہے اور اس نائٹرک ایسڈ کو ہم دو حصوں میں تقسیم کرتے ہیں اور دیکھیے آئن اس کے ہائیڈروجن آئن اور نائٹریٹ آئن ہے یہ نائٹریٹ آئن ہے اور ایک مائنس اوپر پڑا ہوا ہے اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ون مائنس ویلنسی ہے اس کی اور اس طرح ہم یہ ایسٹک ایسڈ ہے یہ بھی آئن جو ہے یہ ایکویس سولوشن میں دیتا ہے لیکن یہ جو اس کے سی ایچ تھری سی ڈبل او تک یہ ایسیٹیٹ آئن ہے اور یہ نیگیٹو ہے جبکہ ہائیڈروجن جو ہے وہ بعد میں لگی ہوئی ہے اور یہ پوزیٹیو آئن شو کر رہا ہے تو ان کو آپ جب دیکھتے ہیں تو کلیئر یہ ایکسیمپل اب ہم بیس ایکویشن فارم جو ہے آپ کو ان کا تجزیہ پانی کے اندر ڈیزولو کیا جاتا ہے تو ان دا سیم وے یہ ڈیسوسیئیٹ ہوتا ہے جی ان ایکویس سولوشن
और एक्वस सॉल्यूशन में डिसोसिएशन का मतलब भी आपको समझा चुका। तो इसके पॉजिटिव और नेगेटिव आयन जो हैं वो अलग अलग हो जाते हैं, और जो नेगेटिव आयन है वो इसका नेगेटिव आयन हाइड्रो ऑक्साइड आयन होता है, और ये अलग हो जाता पानी के अंदर हाइड्रोक्साइड आयन। तो अब देखिए इसकी मिसाल जो है वो सोडियम हाइड्रोक्साइड है, और सोडियम हाइड्रोक्साइड के नीचे एक्वस लिखा हुआ है, और तमाम सोडियम भी आयन जो हैं ये भी एक्वस लिखा हुआ है। और ये भी याद रखें जो आयन्स हैं ये हमेशा पानी के अंदर अपने आप को शो कर रहे होते हैं, लेकिन पानी के अंदर ये सेपरेट मौजूद होते हैं, और एटम की शक्ल में पानी एक्वस के अंदर मौजूद नहीं होते। और ये जो इस लिहाज से आप ये देखिए जी वाटर इसके ऊपर आपने लिखना, और ये डबल एरो जो है लगाया हुआ है उसके नीचे। तो ये था इस दोनों को, अब बड़े आसानी के साथ आप समझ सकते हैं कि एसिड क्या, आर एन एस ने एसिड कैसे तसव्वुर दिया है हमें, और बेस का तसव्वुर कैसे दिया है। लेकिन जब हम इस पर गौर करते हैं तो इसकी कुछ लिमिटेशंस हैं, और ये इन लिमिटेशन पर जब गौर किया जाता है तो अब इस लिहाज से हम एक्सप्लेनेशन जो है एसिड और बेस ये सिर्फ और सिर्फ एक्वस सॉल्यूशन में ही मुमकिन है, ये पॉसिबल ही सिर्फ एक्वस सॉल्यूशन के अंदर जो है वो मौजूद। अब ओनली नॉट इन नॉन एक्वस सॉल्यूशन, ये नॉन एक्वस सॉल्यूशन में हरगिज नहीं है, और इट कैन नॉट एक्सप्लेन द नेचर ऑफ द कंपाउंड लाइक कार्बन डाइऑक्साइड अमोनिया। अब देखिए इनके बारे में कार्बन डाइऑक्साइड इज एसिड और ये एसिडिक है, और जो अमोनिया है NH3 बेस है, और इस लिहाज से अगर हम इस कार्बन डाइऑक्साइड को देखें तो ये कार्बन डाइऑक्साइड किसी सूरत में भी ये तो हाइड्रोजन आयन नहीं देती, और फिर जो अमोनिया है और ये भी किसी सूरत में भी हाइड्रोक्साइड आयन भी नहीं देती। तो ये जो है इस लिहाज से हम इस इनको कैसे कंसीडर करेंगे कि ये कार्बन डाइऑक्साइड एसिड है, अमोनिया जो है वो बेस है। तो इसका ये मतलब है इनकी नेचर को वो एक्सप्लेन नहीं कर रहे। तो ये जब इनके नेचर को एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता तो यहाँ पे हमें कोई और कंसेप्ट की ज़रूरत है। तो आइए देखते हैं हम नेक्स्ट जो इस गौर करते हैं, तो हमारे सामने एक ब्रॉन्स्टेड लोरी कंसेप्ट आता। तो ये इन 1923 तो यहाँ पर एक साइंटिस्ट है ब्रॉन्स्टेड, तो ब्रॉन्स्टेड जो है ये डेनिश केमिस्ट था, और दूसरी जानब जो है वो इंग्लिश केमिस्ट लॉरी। तो इंडिपेंडेंटली इन्होंने अलग अलग काम किया। जब उनके काम को देखा गया परखा गया तो जब उन्होंने प्रेजेंट किया तो वो सेम था, और इसी वजह से इंडिपेंडेंटली का लफ्ज जो है वो आपको ये बता रहा है इन्होंने तो काम अलग अलग किया, एक ने इंग्लैंड में बैठकर किया, एक डैश जो है वो उसने अलग अपने मुल्क में जाकर किया। तो ये इस तरीके से जब उनको रीड किया गया या समझा गया तो वो सेम थे, इसलिए हमने उनको नाम ब्रॉन्स्टेड लोरी कंसेप्ट दे दिया। अब यहाँ पे एसिड जो है ए सबस्टांस, ये सबस्टांस कोई मॉलिक्यूल हो सकता या को आयन हो सकता। तो इस सबस्टांस दैट कैन डोनेट ए प्रोटॉन, जो प्रोटॉन दे सकता है टू अनदर सबस्टांस, दूसरे सबस्टांस को दे सकता है। तो यहां पे नेक्स्ट हम देखते हैं बेस को, तो बेस के लिए भी ये जो है ए सबस्टांस मॉलिक्यूल या आयन दैट कैन एक्सेप्ट ए प्रोटॉन, जो प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर सकता है टू अनदर सबस्टांस। अब ये एक्सेप्ट करेगा
फ्रॉम लिखना है, ये फ्रॉम अनदर सब्सटेंस, दूसरे सब्सटेंस से ये भी एक्सेप्ट कर रहा है, तो ये टू तो गलत लिखा हुआ भाई, ये इसको आप समझ लीजिएगा। तो ये सब्सटेंस जो मॉलिक्यूल भी हो सकता है और आयन भी, दैट कैन एक्सेप्ट ए प्रोटॉन फ्रॉम अनदर सब्सटेंस को किसी और पर। तो आइए इस मिसाल पर गौर कर लेते हैं। तो ये हमारे पास HCl है और ये एक्वस है। जब ये एक्वस है तो हम अमोनिया के साथ जो है वो इसका रिएक्शन लेते हैं और ये देखते हैं कि अमोनिया के साथ रिएक्शन के लिए, अब अमोनिया जो है NH3 है, जब ये भी एक्वस है और उसके साथ ये अमोनिया जो है एक प्रोटॉन ले लेता और अमोनियम आयन बन जाता है जो कि पॉजिटिव आयन है, और इसके साथ ही ये Cl आयन जो है ये अलग हो जाता है और Cl आयन जो है, अब आप ये देखते हैं कि ऊपर जो लिखा हुआ तो प्रोटॉन टू अनदर सब्सटेंस डोनेट, अब ये डोनेट कर सकता है, तो ये एसिड हो गया, अमोनियम एसिड हो गया और ये जो Cl है ये बेस हो गई, क्योंकि ये प्रोटॉन ले सकते हैं। तो यहां पर तो ये था HCl जो कि एसिड है और अमोनिया क्या था, वो तो बेस था, लेकिन यहां पे अमोनियम जो है वो अब एसिड बन गया और Cl माइनस वन वैलेंसी के साथ जो है एक्वस पानी के अंदर जो है ये अब बेस बन चुका है। तो ये इस सूरत में हम कुछ और भी समझने वाले हैं कि ये सब कैसे हो रहा है जी। अब देखिए इसमें जो हम एक तस्वर जो पढ़ने वाले हैं वो है कॉन्जुगेट का तस्वर जो है वो उसको लेंगे, और HCl ये एसिड और दूसरी जानब पानी को ले लीजिए हमने, तो पानी जो है ये बेस के तौर पर काम कर रहा है। अब इसमें ये हुआ है कि यहाँ पे HCl जो एसिड है इसने एक प्रोटॉन दे दिया, एसिड वो ही होता है जो प्रोटॉन देता है, इसने प्रोटॉन दिया और इस प्रोटॉन के देने की वजह से अब ये H2O जो है ये हाइड्रोनियम आयन जो है वो बन गया है उसी एक्शन से और ये कॉन्जुगेट एसिड की सूरत इख्तियार कर गया, यानी ये एसिड है और ये प्रोटॉन अब दे सकता है, और इस सूरत में जो HCl और इसमें से Cl जो है वो अलहदा हो गया और ये Cl जो है अब ये कॉन्जुगेट बेस है और कॉन्जुगेट बेस जो है ये अब हाइड्रोजन आयन ले सकती है, यानी प्रोटॉन होता है। और ये भी याद रखें कि हाइड्रोजन जो है इस से एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन होता है और इसमें एक इलेक्ट्रॉन निकल जाए तो हाइड्रोजन आयन जो है ये सिर्फ प्रोटॉन भी होता है, इसके लिए इसे हम प्रोटॉन भी कहते हैं। HCl इस एसिड डोनेट हाइड्रोजन आयन, अब प्रोटॉन तो H2O जो है इज ए बेस इट एक्सेप्ट द हाइड्रोजन। अब इन रिवर्स में तो Cl माइनस वन वैलेंसी के साथ जो क्लोराइड है इज बेस और इट एक्सेप्ट द प्रोटॉन फ्रॉम द हाइड्रोनियम से ये ले सकती है, और इट इज द ये हम ये कह सकते हैं कि जो इसने एक्सेप्ट करना है तो अब ये कॉन्जुगेट होगा, ये Cl जो है इट इज ए कॉन्जुगेट और ये कॉन्जुगेट इसको हम देख सकते हैं कि ये कैसे, मतलब कंक्लूजन इसमें जो दी गई है वो ये है कि स्पीशी फॉर्म बाय एक्सेप्टिंग ए प्रोटॉन, प्रोटॉन एक्सेप्ट किया है तो हाइड्रोनियम के पास प्रोटॉन मौजूद है, हाइड्रोनियम जो है इज ए कॉन्जुगेट एसिड ऑफ ए बेस ऑफ बेस, और इसी तरह स्पीशी फॉर्म बाय डोनेटिंग ए प्रोटॉन, जब उसने प्रोटॉन दे दिया है तो वो कॉन्जुगेट बेस ऑफ एन एसिड जो है वो बन चुका है। तो ये जो है ये कॉन्जुगेट ऑफ कॉन्जुगेट बेस है Cl, Cl जो है क्लोराइड जो है ये कॉन्जुगेट बेस है और फिर हाइड्रोनियम जो है ये कॉन्जुगेट एसिड है।
और क्योंकि ये अब प्रोटॉन एक्सेप्ट करके, बेस ने एक्सेप्ट करके इसको एसिड बनाया। तो ये इस सारी मैसेज को आपने समझना होगा कि कौन जो है वो किस तरीके से कॉन्जुगेट एसिड कैसे बना है, बेस कैसे बनी है। तो ये इस के मुताबिक आपने कॉन्जुगेट को भी ये मुकम्मल तौर पर ये समझना। नाउ अब हम देखते हैं ये कंसेप्ट जो है किस तरीके से हम यहां पे एन एसिड एंड ए बेस, एसिड और बेस, इसमें जो चीज सामने आ रही है वो आपके लिए एसिड एंड ए बेस ऑलवेज वर्क टूगेदर टू ट्रांसफर अ प्रोटॉन। ये प्रोटॉन ट्रांसफर के लिए वर्क करते हैं, एक दूसरे के साथ वर्क करते हैं। अब ये वर्क कैसे है जी, इस लिहाज से हम एम्फोटेरिक की डेफिनेशन जो है वो लेते हैं। ए सब्सटेंस कैन एक्ट एज एन एसिड एज वेल एज द बेस डिपेंडिंग अपॉन द नेचर ऑफ द अदर सब्सटेंसेस कॉल्ड द एम्फोटेरिक, इसे एम्फोटेरिक कहते हैं। और एम्फोटेरिक के लिए ये दो मिसालें देना जरूरी है, और जिसमें एम्फोटेरिक आपने पानी को कंसिडर करना है। तो पानी के लिए एल लिखते हैं, लिक्विड, ये इसमें लिक्विड का लफ्ज जो है वो इस्तेमाल किया जाएगा, जबकि HCl के लिए एक्वस ये स्मॉल ए होना चाहिए भाई। यहाँ पे अमोनियम के लिए भी स्मॉल ए जो है, एक यू जो है वो लिखा जाएगा, और इट इज आल्सो ए बेस। तो अब ये पानी जो है यहां से प्रोटॉन ले लेता है HCl से, तो हाइड्रोनियम आयन बन जाता, ये कॉन्जुगेट एसिड बन गया, और इसी तरह जो Cl है वो कॉन्जुगेट बेस बन गई। तो इस तरह हम सेकेंडली देखिए, यही पानी बेस के साथ रिएक्ट कर रहा, और जब बेस के साथ रिएक्ट कर रहा तो उस वक्त ये एक्वा सॉल्यूशन में अमोनियम, तो ये अमोनियम जब आयन बना है पॉजिटिव आयन, और ये अब कॉन्जुगेट एसिड है, तो अब इसको आप कॉन्जुगेट एसिड जो है वो कहेंगे, और इसी तरह OH जो है ये कॉन्जुगेट OH है। तो ये चीज कहना कि पानी जो है ये वाटर जो है H2O जो है ये इस अमोनिया के साथ यानी बेस के साथ भी रिएक्ट कर रहा है, और फिर ये HCl के साथ भी रिएक्शन जो है वो दे रहा है जी। तो इस लिहाज से हम वाटर को एम्फोटेरिक, कुछ हमें थोड़ी सी एक्सरसाइज को इस लेक्चर में आपके सामने जो रखा है, दोनों कंसेप्ट आपके सामने, और इनको रीड कीजिए, इनको पढ़िए, और ये इस प्रॉब्लम को हल भी किया हुआ आप उसे भी देखिए और कैसे हल किया हुआ देखिए। यहाँ पर कितने फार्मूले हैं और जिन पर आपने अमल करना है, हाइड्रोजन सल्फाइड भी दिया हुआ है, फॉस्फेट भी दिया हुआ है, बाई सल्फाइड भी दिया हुआ है, ये फार्मूले फ्लोराइड भी दिया हुआ है, एसीटेट भी है, और इसी तरह ये तमाम वैलेंसी के सर पे ये फार्मूले दुरुस्त होते हैं, और इनके बारे में आपने मुकम्मल तौर पर वैलेंसी को सामने रखिए, और इनको अपनी किताब में, ये किताब में तो नहीं लगा सकते क्योंकि मैंने वैसे नोट्स के अंदर जो है एडिशन करवा दी थी, तो पता नहीं वो बनाया या नहीं बनाया, मैंने बना दिया था। तो इंशाल्लाह अब नेक्स्ट लेक्चर कल इंशाल्लाह आपके सामने हाजिर होंगे, और इससे नेक्स्ट जो है लेविस कंसेप्ट पे जाएंगे जी। थैंक यू वेरी मच। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। इस ये मुकम्मल तौर पर जो है